गुड मॉर्निंग गाइस। आज सुबह हो चुकी है और ये मेरा प्यारा सा बेटा सानिध्य है जो डेली मेरे साथ ही जग जाता है। और ये मेरी प्यारी सी बेटी समृद्धि है। देखिए कितनी क्यूट है, कितनी प्यारी है। हमारे यहाँ लगता है 3-4 दिन से बारिश हो रही है, जिससे मौसम बहुत ज़्यादा ही ठंडा। आपकी तरफ बारिश हो रही है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए। मौसम ठंडा होने के कारण मैं अपने लिए और अपने हस्बैंड के लिए आज मैं काढ़ा बना रही हूँ। ये देखिए मेरा प्यारा सा बेटा सानिध्य मुझे बाहर से दिख रहा है। हेलो सानिध्य।